यह नर्मदा नदी है। ये ओमकारेश्वर ऊपर पुल है, उसके नीचे से गुजरते हैं और पानी इतना साफ़ है, बिल्कुल कांच की जैसे, बिल्कुल शानदार साफ़ पानी है। जो इसकी स्पीड है पानी की बहुत ज़्यादा हो गई है, अभी बरसात के कारण इसकी बहुत ज़्यादा स्पीड बन चुकी है और देखने में इतना मज़ा आ रहा है। हम यहाँ घूमने आए हैं, बिल्कुल मज़ा आ गया देखने में। तो दोस्तों अब तुम वीडियो देख के बताओ कैसा लगा तुम्हारे को। जो भी आया हुआ है यहाँ पर, जो भी यहाँ पर देखा हुआ है, लुत्फ़ उठाया हुआ है इस दृश्य का, तो ज़रूर इस कमेंट करके बताएं कौन कौन आया हुआ है। मैं तो इसको पहली बार देखा है, मज़ा आ गया देखते हुए, बिल्कुल मज़ा आ गया देखने में, फील आ गया बिल्कुल बहुत शानदार। मैंने तो पहली बार देखा है इतना, बिल्कुल पानी में बिल्कुल ऐसे कांच की जैसे पानी, इतना साफ़ सुंदर बिल्कुल पानी।